Good evening, students. Today we are starting the second class of chapter acids, bases and salts. Let us continue. The three most commonly used mineral acids are hydrochloric acid, sulfuric acid and nitric acid. All the mineral acids are strong acids except carbonic acid, which is a weak mineral acid. But the organic acids like citric acid, tartaric acid, formic acid, they are weak in nature. The strong acids are very dangerous to skin and delicate parts of our body, but the dilute solutions of weak acids are quite safe and are used in the foodstuff. For example, acetic acid in the form of vinegar is used as a preservative in making pickles. Tartaric acid is used as an ingredient of baking powder. Carbonic acid is used in fizzy soft drinks and soda water. A concentrated acid is the acid which contains minimum possible amount of water in it. The concentration of an acid is reduced by adding water to it. When water is added to a concentrated acid, a dilute acid is obtained. Thus, a dilute acid is the acid which contains maximum amount of water in it. But ये जरूरी नहीं है कि जो एसिड नेचर में कंसेंट्रेटेड होंगे वो हमेशा स्ट्रॉन्ग ही होंगे बिकॉज द स्ट्रेंथ ऑफ एन एसिड डिपेंड्स ऑन द डिग्री ऑफ आयनाइजेशन एंड द कंसेंट्रेशन ऑफ हाइड्रोनियम आयन्स इट प्रोड्यूसेस इन इट्स एक्वस सॉल्यूशन. लेट अस टेक एन एग्जांपल ऑफ एसिटिक एसिड हूज फॉर्मूला इज CH3COOH. जब इसका आयनाइजेशन कराया जाता है तो इट प्रोड्यूसेस H प्लस प्लस CH3COO माइनस, दैट इज एसीटेट आयन. सिंस दिस H प्लस इज नॉट स्टेबल, इट कंबाइंस विद वाटर मॉलिक्यूल टू फॉर्म अ स्टेबल स्पीसीज H3O प्लस, दैट इज हाइड्रोनियम आयन. एसिटिक एसिड में चार हाइड्रोजन एटम्स हैं, बट चारों हाइड्रोजन एटम रिप्लेसेबल नहीं है. चारों हाइड्रोजन एटम आयनाइजेबल नहीं है. सिर्फ एक हाइड्रोजन एटम ही आयनाइज हो रहा है H प्लस के फॉर्म में और तीन हाइड्रोजन एटम्स अटैच्ड है एसीटेट आयन के साथ में. दस इवन इफ यू टेक अ कंसेंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ एसिटिक एसिड, इट इज वीकर देन अ डाइल्यूट सॉल्यूशन ऑफ HCl और H2SO4. बिकॉज द स्ट्रेंथ ऑफ एन एसिड डिपेंड्स ऑन द डिग्री ऑफ आयनाइजेशन एंड the concentration of hydronium ions it produces in aqueous solution. What is degree of ionization? Degree of ionization is equal to number of acid molecules ionized upon total number of acid molecules present in the solution. Now, how the dilution of an acid is carried out. Mixing of an acid with water is termed as dilution. जब एसिड और पानी को मिलाते हैं तो इसे डाइल्यूशन कहा जाता है और जब भी एसिड को डाइल्यूट करते हैं तो a large amount of heat is evolved. As for example, sulfuric acid H2SO4 plus H2O, it produces H3O plus प्लस SO4 2 माइनस, दैट मीन्स इस एसिड का आयनाइजेशन तो हुआ और साथ ही लार्ज अमाउंट ऑफ हीट भी इसमें इवॉल्व हुई. द हीट प्रोड्यूस्ड इज सो लार्ज दैट द सॉल्यूशन मे इवन स्प्लैश आउट एंड कॉज बर्न, और इवन द ग्लास कंटेनर और बीकर इन विच दिस डाइल्यूशन इज बीइंग कैरिड आउट मे इवन ब्रेक एंड हार्म अस. तो जब भी डाइल्यूशन कराया जाता है किसी भी कंसेंट्रेटेड एसिड का तो हमेशा बीकर में सफिशियंट अमाउंट ऑफ वाटर लेते हैं और उसमें धीरे धीरे करके स्लोली कंसेंट्रेटेड एसिड पोर किया जाता है विथ कॉन्स्टेंट स्टिरिंग. दस डाइल्यूशन ऑफ ए कंसेंट्रेटेड एसिड इज ऑलवेज कैरिड आउट बाय एडिंग एसिड इनटू वाटर एंड नॉट वाटर इनटू एसिड. जब भी बेटा डाइल्यूशन कराया जाएगा, एसिड का डाइल्यूशन कराएंगे अगर हम पानी के साथ, तो इससे हाइड्रोजन आयन की कंसेंट्रेशन पर यूनिट वॉल्यूम कम होती जाती है.
H plus ion की concentration per unit volume में घटती जाएगी. Thus the strength of an acid also decreases by diluting the acid. That means concentrated HCl or H2SO4 is more stronger than dilute HCl or dilute H2SO4. Next, अब classification को पढ़ेंगे. Acid को कैसे classify करेंगे? On the basis of their basicity. Basicity क्या होता है? तो basicity is defined as the number of hydronium ions it produces when one molecule of the acid is ionized in its aqueous solution. जब किसी acid के एक molecule का ionization कराया जाएगा, तो जितने number of hydronium ions का production होगा, that is called the basicity of an acid. हमेशा याद रखिएगा, acid की हमेशा basicity निकलती है, और बेस की हमेशा एसिडिटी, दोनों रिवर्स होते हैं. तो इस अकॉर्डिंग अगर क्लासिफाई किया जाए एसिड्स को, तो एसिड्स कैन बी क्लासिफाइड इनटू फोर टाइप्स. फर्स्ट वन इज मोनो बेसिक एसिड्स. मोनो मींस वन, दैट मींस वैसे एसिड जिनकी बेसिसिटी होगी वन, दैट इज जिनमें नंबर ऑफ हाइड्रोनियम आयंस प्रोड्यूस होंगे वन, अगर उनके एक मॉलिक्यूल का आयनाइजेशन होगा तो. एज फॉर एग्जांपल HCl, HCl के एक मॉलिक्यूल को जब हम आयनाइज कराएंगे एक्वस सॉल्यूशन में, तो इट प्रोड्यूसेस H3O+, वन मॉलिक्यूल ऑफ H3O+ एंड Cl-. सिंस हियर वन मॉलिक्यूल, वन हाइड्रोनियम आयन इज प्रोड्यूस्ड by ionizing one molecule of HCl, one molecule of the acid, hence the basicity of HCl is 1, thus it is a monobasic acid. Monobasic acid, जिनके एक molecule का ionization कराने पे एक hydronium ion का production होगा. ऐसे acid को monobasic acid कहते हैं. इनकी basicity हमेशा 1 होती है और इनका ionization एक single step में हो जाता है. जब भी ऐसे एसिड, that means मोनोबेसिक एसिड को हम बेस से रिएक्ट कराते हैं, तो इट प्रोड्यूसेस नॉर्मल सॉल्ट एंड वाटर. एज फॉर एग्जांपल HCl, व्हेन रिएक्ट्स विद NaOH, इट प्रोड्यूसेस NaCl एंड HBr, HI, CH3COOH, that means एसिटिक एसिड इज आल्सो अ मोनोबेसिक एसिड. अभी हमने देखा था बेटा, एसिटिक एसिड में चार हाइड्रोजन एटम है, पर चारों का आयनाइजेशन नहीं होता है, सिर्फ एक का ही आयनाइजेशन होके एक हाइड्रोनियम आयन ही प्रोड्यूस हो रही है, इसलिए इसकी बेसिसिटी भी वन. सेकेंड वन इज डाई बेसिक एसिड वो होते हैं जिनकी बेसिसिटी होती है टू, दैट मीन्स जिनमें दो हाइड्रोनियम आयन्स का प्रोडक्शन होता है जब एक मॉलिक्यूल ऑफ एसिड को आयनाइज किया जाता है तो. एज फॉर एग्जांपल सल्फ्यूरिक एसिड, H2SO4 का जब आयनाइजेशन कराएंगे, तो फर्स्ट ऑफ ऑल इट प्रोड्यूसेस वन हाइड्रोनियम आयन प्लस बाई सल्फेट आयन. HSO4- इज बाई सल्फेट आयन और हाइड्रोजन सल्फेट आयन. जब इसका दोबारा से आयनाइजेशन कराया जाएगा, तो इट प्रोड्यूसेस H3O+ प्लस SO4-, सल्फेट आयन. दैट मींस इनका जब कंप्लीट आयनाइजेशन होता है, तो वो दो स्टेप में होता है. वी मे आल्सो रिप्रेजेंट इट एज H2SO4 प्लस 2H2O गिव्स 2H3O+ प्लस SO4-. दैट मींस एक मॉलिक्यूल ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड प्रोड्यूसेस टू मॉलिक्यूल्स ऑफ हाइड्रोनियम आयंस, दस द बेसिसिटी ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड इज 2. इट इज अ डाई बेसिक एसिड. सल्फ्यूरिक एसिड इज अ डाई बेसिक एसिड. जरूरी नहीं है कि जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स प्रेजेंट होते हैं उस एसिड में, उतनी ही उनकी बेसिसिटी भी हो. इट इज नॉट नेसेसरी. Let us take an example of phosphorus acid. The formula of phosphorus acid is H3PO3. It is not a tribasic acid, but it is a dibasic acid.
only two hydrogen atoms are replaceable here. सिर्फ दो हाइड्रोजन एटम ही रिप्लेस हो पाते हैं और तीसरा हाइड्रोजन एटम का रिप्लेसमेंट नहीं होता. इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होता है जिसमें एक हाइड्रोजन एटम डायरेक्टली अटैच्ड है फास्फोरस के साथ और जो हाइड्रोजन डायरेक्टली फास्फोरस के साथ अटैच्ड है ऑक्सीजन के साथ नहीं, वो हाइड्रोजन का रिप्लेसमेंट नहीं हो पाता है. सिर्फ ये दोनों हाइड्रोजन रिप्लेस होते, दैट इज व्हाई इट इज अ डाइबेसिक एसिड. डाइबेसिक एसिड को जब हम बेस से रिएक्ट कराएंगे तो इट प्रोड्यूसेस अ नॉर्मल सॉल्ट एंड एन एसिडिक सॉल्ट आल्सो. सल्फ्यूरिक एसिड प्लस NaOH इट प्रोड्यूसेस अ नॉर्मल सॉल्ट Na2SO4 प्लस H2. And sulfuric acid reacts with NaOH to produce NaHSO4 plus H2. दोनों तरह के salt हमें मिल सकते हैं. It is sodium sulfate, it is a normal salt, and it is sodium bisulfate, it is an acidic salt. Third type is tribasic acid. ट्राइबेसिक एसिड वो होते हैं जिनकी बेसिसिटी होती है 3. एज फॉर एग्जाम्पल फॉस्फोरिक एसिड H3PO4, इनका कंप्लीट आयनाइजेशन 3 स्टेप्स में हो पाता है. फर्स्ट ऑफ ऑल इट प्रोड्यूसेस H3O प्लस प्लस H2PO4 माइनस. H2PO4 माइनस का फिर से आयनाइजेशन कराएंगे तो इट प्रोड्यूसेस H3O प्लस प्लस HPO4 2 माइनस. HPO4 2 माइनस का फिर से कराया जाएगा तो इट प्रोड्यूसेस H3O प्लस प्लस PO4 3 माइनस. और वी मे ऑल्सो रिप्रेजेंट इट एज H3PO4 plus 3H2O is 3H3O plus plus PO4 3 minus. That means 3 hydronium ions, 3 hydronium ions are produced here by the ionization of one molecule of phosphoric acid. And when this acid reacts with a base, it produces 2 types of acid salt एंड अ नॉर्मल सॉल्ट ऑल्सो. तीन तरह के सॉल्ट का प्रोडक्शन हो सकता है, एक नॉर्मल सॉल्ट और दो तरह के एसिडिक सॉल्ट. H3PO4 प्लस NaOH गिव्स Na3PO4 प्लस H2O. Na3PO4 इज अ नॉर्मल सॉल्ट, इट इज ट्राई सोडियम फॉस्फेट. H3PO4 plus NaOH may also produce Na2HPO4 plus H2O. It is an acidic salt. It is disodium hydrogen phosphate. And the third one is, it may also produce NaH2PO4 plus H2O. It is also an acidic salt. It is monosodium dihydrogen phosphate. So here 3 types of salt are produced with tribasic acid. And fourth one is tetrabasic acids. Tetrabasic acids are those whose basicity is 4. That is 4 hydronium ions are produced. That is 4 hydronium ions are produced by the ionization of one molecule of the acid. As for example, silicic acid H4SiO4, iska ionization karaya jayega, so it first produces H3O plus plus H3SiO4 minus. H3SiO4 minus plus H2O
ionizes to produce H3O plus, thus H2SiO4 2 minus. It further ionizes to produce H3O plus, plus HSiO4 3 minus. And then again HSiO4 3 minus plus H2O ionizes to produce H3O plus, plus SiO4 4 minus. So the ionization, complete ionization takes place in 4 steps, or we may also represent it as H4SiO4 plus 4H2O ionizes to produce 4H3O plus, plus SiO4 4 minus. 4 hydronium ions ka production hua by the ionization of one molecule of this acid. Hence, it is tetrabasic acid. Next class mein, we will continue with preparation of acids. Aaj ki class yahi over karte hain.